Ah, bien. What center? What center? Yeah. तो मैं काफ़ी उत्सुक हूँ ये कलेक्शन देखने, क्योंकि मेरे तो दो बच्चे हैं और आई लव कार्टून, सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू सीइंग द क्लोथ्स. वैसे तो मेमोरीज तो है काफ़ी, बट अभी मेरे बच्चे तो देखते रहते हैं, तो आई लव वॉचिंग कार्टून्स एज वेल, सो आई गेट टू सी ऑल द डिफरेंट कैरेक्टर्स विद देम. तो अभी मेरा शो द तारा शर्मा शो सीज़न 5 अगस्त में शुरू होगा स्टार वर्ल्ड पे, और मैंने अभी बहुत दिन के बाद एक फिल्म की है कड़क विद कल्कि, रणवीर, मी, डायरेक्टेड बाय रजत कपूर, सो होपफुली इट विल कम सून. तो एक्चुअली एक डार्क कॉमेडी है, मानसी मुल्तानी, श्रुति सेठ, नुपुर अस्ताना, बहुत बहुत अच्छा कास्ट, साहिर साहूकार. तो मैं आशा करती हूँ कि अभी 2-3 महीने के बाद, और मेरा कैरेक्टर जो है एक माँ, यंग मदर. कार्टून नेटवर्क का इस समय तो सुनते हुए ही नाम नंदिता मेहतानी का नाम याद आता है. सो इट्स अबाउट हर टुडे एंड कार्टून नेटवर्क ऑफ कोर्स, आई मीन सभी देखते हैं, बड़े भी बच्चे भी, एंड आई थिंक इट्स वेरी कूल दैट एक कलेक्शन किया गया है, बहुत ही क्यूट कलेक्शन किया गया है, एंड इट्स अमेजिंग दैट उन्होंने दे चोज टू डू इट विद नो वन एल्स एंड हु बेटर देन नंदी. सो आई एम वेरी हैप्पी एंड I've seen bits and pieces of the collection and बहुत ही ज़्यादा cute कपड़े बनाए हैं and बहुत wearable हैं actually. आजकल यही trend है कि denims के ऊपर colorful and happy clothing, so it's nice. You know, मेरे लिए cartoon तो लखनऊ में, महानगर में, अपने घर में बैठ कर हम रामायण देखते थे हर संडे को 10 बजे, तो एक cartoon मेरे लिए वही थी. एंड देन टॉम एंड जेरी, वो समय हमारा समय जब था तब यही सब दिखाया जाता था. अब तो ऑफ़ कोर्स बहुत ही कार्टून्स आ गई हैं. जब मैं अपने बच्चों को कार्टून दिखाती हूँ तो डिफरेंट कार्टून्स आती हैं बहुत ज़्यादा, बट मेरी मेमोरीज छोटे की तो वेल टॉम एंड जेरी वाज माय फेवरेट, मैं वही देखती थी छोटे में. ये एक मेरी दोस्त हैं तारा जावेरी करके, उन्होंने बनाया है, एंड आई लाइक इट, इट्स माई नेम. अब बस बहुत सा मैं कुछ समय आई थॉट थोड़ा सा मैं सोच समझ के अब गाने करूं, एंड बहुत बढ़िया म्यूज़िक हमने प्रोड्यूस किया है कुछ महीनों में, एंड अब धीरे धीरे आप सुनते जाएंगे बैक टू बैक गाने एंड डिफरेंट गाने, यू नो, सूफी भी है और पंजाबी, हिंदी, सब मिक्स्ड है, डिफरेंट, बिकॉज बहुत दिनों से कोई ऐसे गाने नहीं आए जो ओरिजिनल हों और फिर भी हिट हो, पूरी कोशिश है, एंड आई एम श्योर आप लोगों को बहुत पसंद आएगा. थैंक यू. Thank you.
So Collection is inspired, it's a part of the cartoon. I've done a collaboration with Cartoon Network. So I've used a bunch of characters like Powerpuff Girls, Johnny Bravo, Samurai Jack, Dexter. And I've used it in a lot of fun ways. We've done sweatshirts, jackets, some dresses, a lot of embellishing, a lot of handwork. So there's a lot of detailing gone into every piece. Well, I'm very excited for her that she has done such a beautiful collection of cartoon and animation. And I think, as she said, there's a lot of detail in the outfit. And it's so easy to mix and match with a lot of different color and like play around. And yeah, it's really fun. Yeah. This is a bomber jacket, and it's a camouflage sequence handwork, all in detailing different colors of the camouflage. So we've done one of the Powerpuff Girls in the same color combination. Okay. Well, I think even until a date, I watched Tom and Jerry. And I do follow a lot of Japanese animation, so and I really like this character of the Power Girl. So yeah, thank you. And it's mainly the character's inspiration, but it's a I wanted to make the collection for a little more like adult, like not just for children, because normally you see cartoon characters for children's wear, or you see T-shirts. So I wanted to be more fun that you can. A very versatile collection, so there's a lot of denim jackets, things that you can wear a lot more and go out at night and wear in the day. So it's a fun collection that I put together. Thank you. Cartoons at some point in our life. So to wear clothes with cartoon inspirations and having my initials, I think it's fantastic. Ji bilkul yaar, bachpan mein cartoons jab main bahut chota tha, I used to watch a lot of cartoons. Jaise Tom and Jerry mera favorite tha, Mickey Mouse, Donald Duck. Magar Tom and Jerry sabse favorite. Road Runner bhi ek tha jo bahut hi favorite tha mera. Hi Seema, how are you? So cartoons, so every kid watches cartoons and grows up on cartoons. So my favorite Tom and Jerry. Okay, which one is this, man? Akku the Dragon. Cartoon Network में से एक character है, जैसे Johnny Bravo है, ये dragon वाला है. So I've got D for dragon because my name is Gino. टॉम एंड जेरी में हमेशा टॉम जो बिल्ली होती हैं वो जो चूहा के पीछे हमेशा भागते रहते हैं और वो क्या है उसको पीटता है. सो आई ऑलवेज रिमेंबर द एक्शन सीक्वेंसेस. लोग एक्चुअली कहते हैं ना कि इन मूवीज़ यू सी मोर एक्शन सीक्वेंसेस. मैं मानता हूँ कि कार्टून नेटवर्क में अगर कार्टून देखोगे उसमें इतना मारधाड़ है कि इट्स अनबिलीवेबल कि हाउ चिल्ड्रन आर वॉचिंग सो मच ऑफ एक्शन इन अ कार्टून. फॉर इंस्टेंस ओनली टॉम एंड जेरी.
हाँ भाई आ जाओ भाई, बैग किसका आ रहा है? आएगा तो नहीं हिलाएगा तो। Thank you.
Fun? Yeah, I mean, Cartoon Network is the one channel जिसको देखकर हम सब बड़े हुए हैं यार. जैसे केबल नेटवर्क हमारे घरों में आने लगा, हम आई थिंक सबसे पहले कार्टून नेटवर्क की तरफ गए. एंड हाल ही में कार्टून नेटवर्क में ने मुझे वो टॉप 20 लड़कियों के साथ इंक्लूड किया जिनका टाइटल था द पावर पफ गर्ल्स, द पावर पफ गर्ल्स. सो या इट्स ऑसम टू बी अ पार्ट ऑफ कार्टून नेटवर्क्स न्यू वेंचर. और जैसे मैंने कहा पहले भी कि मेरे लिए फैशन एक ऐसी चीज़ है जिसमें अपनापन झलकना चाहिए. एंड आई थिंक देयर इज नथिंग क्लोजर टू बीइंग अ चाइल्ड देन कार्टून. सो दिस इज ऑसम. Yeah, so this is a male and he's from the Powerpuff Girls and yay, that's pretty much it. With cartoons? I think all of us just ate cartoons, I think all of us ate while watching cartoons and that's pretty much it. Huh? अरे मैं कितनी बार बता चुकी हूँ. वैसे अभी ट्रिपलिंग रिलीज हुई है, प्लीज जाके देखिए ट्रिपलिंग सीजन 2. कार्टून नेटवर्क का नाम सुनते ही मेरा बेटा याद आता है. कम वन सेकंड, आई वांट अ पिक्चर विद योर बैग. विद माय बैग? इट्स ओके. मेरा बेटा याद आता है क्योंकि ही लव्स कार्टून्स. सो दैट्स व्हाट आई थिंक ऑफ व्हेन आई थिंक ऑफ कार्टून नेटवर्क. आई डोंट वॉच कार्टून नेटवर्क. नॉट रियली, बट आई थिंक गोलमाल की रिहर्सल्स करने के टाइम पे आई वॉज वॉचिंग अ लॉट ऑफ कार्टून टू सी हाउ एक्टिव एंड एक्सप्रेसिव सम ऑफ द कार्टून कैरेक्टर्स आर. आई हैड टू बी अ लिटिल बिट लाइक वन इन द फर्स्ट पार्ट. आई नेवर ग्रो अप वॉचिंग सो मेनी कार्टून्स, बट आई यूज्ड टू रियली लाइक जैक एंड द बीन्स. आई यूज्ड टू लाइक ऑल द एनिमेटेड फिल्म, जैक एंड द बीन्स्टॉक एंड पॉपॉय एंड माई सन लव्स ऑल टॉम एंड जेरी एंड ऑल दिस कार्टून. मैंने तो बचपन में इतना देखा नहीं है, मैं तो मतलब हिंदी पिक्चर ही देखता था. तो दैट आई थिंक द प्रोड्यूसर ओनली वुड बी एबल टू आंसर. आई थिंक देयर स्टिल टाइम फॉर इट. ओके, जिस तरीके से गाने में देखा आप हमारे गाने में आप लोगों ने पांच छह जगह दिखाए थे, कितना वेट करना पड़ेगा सर? कितना वेट करना पड़ेगा सर गोलमाल भाई? मुझे नहीं पता, रोहित जी को पता होगा. उनको मतलब उनका एक लाइनअप है, आई थिंक उसके बाद ही होगा. आई थिंक टाइम है अभी. ये तो खुद एक कार्टून है, खुद एक कार्टून. अच्छा, और जब हम यहाँ आ रहे थे तो इसने कहा कि मैं बिल्कुल बात नहीं करूँगी. पहले सवाल का जवाब अली से अजी खान ने दिया. अरे यार, मैं हमारे सब एक्चुअली जो हीरोज है बचपन से कार्टून ही रहे, फिर हम ग्रेजुएट होके रियल हीरोज पे आ गए. लेकिन जो हमारा इंट्रोडक्शन होता है हीरो के साथ वो कार्टून्स के हीरो ही होते हैं. हाँ, लेकिन मैं एक बात कहना चाहूँगा कि बच्चों को थोड़ा टॉम एंड जेरी से दूर रखो. टॉम एंड जेरी जो है ना, वो ऐसा लगता है कि वो बिल्ली और क्या, बिल्ली और चूहे, हाँ बिल्ली और चूहा का खेल हो रहा है. लेकिन वो जेन्युइनली बहुत वायलेंट कार्टून्स होते हैं. और कार्टून का नाम सुन के क्या आता है? हंसी, फन. और जब कोई बहुत फेमस भी बन जाता है तो जब इसका कैरिकेचर बनाते हैं कार्टून, इसका मतलब ये होता है कि वो अराइव हो चुका है. काफ़ी लोग ये नहीं समझते कि जब
एक जब उनका स्केच बनता है या किसी एक्टर का जब नकल होने लगती है तो वो थोड़े ऑफेंडेड हो जाते हैं। मुझे लगता है कि आप सिर्फ किसी का नकल करोगे या उनका स्केच बनाओगे या कैरिकेचर बनाओगे जब वो कोई किसी मौकाम पे पहुंच जाते हैं, तो आई थिंक इट्स अ कॉम्प्लीमेंट। इट्स व्हेन यू कॉल समबडी जॉनी ब्रावो और व्हेन यू कॉल समबडी एनी एनिमेटेड कैरेक्टर, आई थिंक इट्स अ कॉम्प्लीमेंट। ये करेज द कावर्डली डॉग एक कार्टून है। आई हैव नॉट रियली सीन दिस कार्टून बट मुझे ये स्वेटशर्ट बहुत पसंद है, वेरी कलरफुल है, इट्स रियली नाइस। माय फेवरेट कार्टून ऐसे बहुत है लेकिन एज एन एनिमेटेड फिल्म अगर मैं कहूँ तो लायन किंग। लायन किंग एक ऐसी फिल्म है जो जब मैं बड़ा हो रहा था तो मैंने देखी थी और मैं अपने फादर को लायन किंग समझता हूँ। और वो एक ऐसी फिलॉसफी है लायन किंग में कि सर्कल ऑफ लाइफ, वो हर किसी को देखनी चाहिए। बहुत यार, मतलब दबंग 3 की जो एक फ्रेंचाइज है वो होम प्रोडक्शन है और सलमान भाई ने जैसे क्या पकड़ लिया वो चुलबुल पांडे का कैरेक्टर, देख के मज़ा आता है। एंड आई जेन्युइनली बिलीव दैट कोई बड़ा एक्टर नहीं होता, हमेशा एक बड़ा कैरेक्टर होता है। आपको हमेशा याद रखे अब रहेगा जय वीरू, गब्बर सिंह, तो ऐसे कैरेक्टर्स होते हैं जो दिल को भा जाते हैं। और चुलबुल पांडे एक ऐसा कैरेक्टर है कि हम फैमिली के लोग हैं लेकिन हम लोग खुद इतना वेट कर रहे हैं क्या कब फिल्म बने, रिलीज हो और हम सलमान भाई को चुलबुल पांडे के कैरेक्टर में देखें। पता नहीं, आई डोंट नो अबाउट दैट। अरे नहीं यार, नहीं वो सलमान भाई है, चुलबुल पांडे, आई डोंट थिंक एनीबडी शुड गेट इनटू दैट। वो दबंग उनका स्पेस है, हम लोग कहाँ नज़र भी नहीं आएंगे। अभी कुछ है नहीं, अभी हम लोग सब अपने जो दबंग के जो शोज़ कर रहे हैं वो सब कर रहे हैं, स्क्रिप्ट पे काम चल रहा है एंड अभी कुछ कहने के लिए है नहीं, अगर कुछ होगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। मतलब फैमिली से आई एम हिज बिगेस्ट फैन, आई थिंक सोहल मामू मेरे फेवरेट है। हाय, आई एम गुड, थैंक यू। ये मैंने आज नंदिता मेहतानी का एक फैबुलस ड्रेस पहना है और अगर आप देख सकते हैं तो सब जगह जैप जैप लिखा है। ये कार्टून नेटवर्क का इफेक्ट है, उन्होंने कार्टून नेटवर्क के साथ एक कलेक्शन किया है एंड मुझे लगता है बहुत ही अच्छे से किया है, फन किया है एंड बहुत ही वेयरेबल है, लाइक हम पहन सकते हैं, बार बार पहनेंगे, ऐसे नहीं कि एक सीज़न हो जाएगा फिर उसके बाद पहन नहीं सकते। मज़ा, आई थिंक कार्टून सुन के ही ऐसे लगता है कि अपने सारे तकलीफ़ों को भूल जाओ और एक बहुत ही रिलैक्स्ड एनवायरनमेंट में हंसते रहो। मैं बहुत सालों से कार्टून नेटवर्क देखते आ रही हूँ एंड एक बचपना फीलिंग आ जाती है जब भी आप कार्टून्स के देखते हो एंड दे से यू शुड नेवर लेट द किड इनसाइड यू डाई, सो क्रिएटिव लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छी बात है। मेरा फेवरेट, ओह माय गॉड, आई थिंक मेरा फेवरेट टॉम एंड जेरी है, क्योंकि जब भी हम बच्चे थे तो मेरे डैडी कहते थे कि तुम जेरी की तरह हो और काजल टॉम की तरह है, तो हमें हमेशा ऐसे डैड कहते थे हमारे बारे में। सो आई थिंक टॉम एंड जेरी। अभी रिसेंटली मैंने एक शॉर्ट फिल्म की है जो सुसाइड के ऊपर है, इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट एंड वेरी रेलिवेंट, सोशली रेलिवेंट फॉर टुडे, स्पेशली विथ सुसाइड बींग सच अ स्ट्रॉन्ग एंड इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट विद द यूथ।